आज सुबह मैं भागकर छत पर गया क्योंकि सत्यम ने मुझे बताया कि उसने कल एक कबूतरी पकड़ी है और ये है वो कबूतरी जो कल मेरी गैर मौजूदगी में पकड़ी गई है। दरअसल कल शाम को जब सभी कबूतर छोड़े थे तो अचानक से ये कबूतरी हमारी छत के चक्कर लगाने लग गई। फिर जब हमारे कबूतरों ने थोड़ी हिलजुल की तो ये कबूतरी सीधा हमारी छत पर बैठ गई और बाकी कबूतरों के साथ दाना खाने लग गई। जब इसे लॉफ्ट के अंदर करने की कोशिश की तो ये थोड़ा डर गई, पर सत्यम ने दाना दिखाकर इसे पकड़ ही लिया और अब आप इसको अच्छे से देख सकते हो। फिर हमने इसके पर काटकर इसे अपने कबूतरों के साथ ही छोड़ दिया। फिर चिकी और चीकू का भी केज खोल दिया। फिर मैंने इस बच्चे को देखा जो काफी बड़ा हो चुका है। फिर इस ट्रे में दाना भरकर मैंने इसे लॉफ्ट के अंदर रख दिया और सभी कबूतरों को अंदर कर दिया। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक